कोटा में आज आरपीएफ और जीआरपी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 2 यात्रियों से 95 लाख रुपए की नकदी जब्त की है। ये दोनों ही यात्री ट्रेन के सामान्य डब्बे से पकड़े गए हैं। तलाशी के दौरान उनके पास से इतनी बड़ी रकम बरामद हुई है। बरामद की गई रकम उड़ीसा के भुवनेश्वर से लाई जा रही थी। पकड़े गए दोनों शख्स सवाई माधोपुर निवासी चतुरलाल और उसका जीजा राम अवतार है। ट्रेन में तलाशी के दौरान दोनों को पकड़ा गया। दोनों के कब्जे से बरामद इतनी बड़ी रकम देखकर आरपीएफ और जीआरपी के जवान सख्ते में आ गए। दोनों से प्रारंभिक पूछताछ में पता चला कि चतुरलाल का बेटा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में इंजीनियर है और भुवनेश्वर में पदस्थापित है और ये रकम भुवनेश्वर से उसी के पास से लाना बताया गया है। दोनों के पास मिले बैग में कुल 95,79,000 की रकम बरामद हुई है। इन दोनों का ही कहना है कि परिवार में शादी है और इसीलिए अपने इंजीनियर बेटे से वे ये रकम भुवनेश्वर से लाए हैं। फिलहाल जीआरपी इस पूरे मामले की छानबीन गहनता के साथ कर रही है। वास्तविक स्थिति का पता जांच पूरी होने के बाद ही चल पाएगा कि आखिर इतनी बड़ी रकम किसकी है और कहां से लाई जा रही थी। 12 में गाड़ी को जब चेक किया तो 2 व्यक्तियों के पास कोई संदिग्ध चीज़ हो सकती है और उनको चेक करना आवश्यक है। इस पर मैंने आरपीएफ के इंचार्ज यहाँ मनीष शर्मा जी और उनकी टीम को बुलाया। साथ में हमारी जीआरपी की टीम गई और हमारी संयुक्त टीम ने पूरी बीकानेर जो एक्सप्रेस है जो 11 बजे कोटा रेलवे स्टेशन पर पहुंची उसको चेक किया तो 2 व्यक्ति जिनमें एक का नाम चतुरलाल और दूसरे का राम अवतार था, दोनों के पास 2 बैग थे जिसके अंदर पॉलीथीन और कागज़ में बंधे हुए 2 बड़े बड़े बंडल थे। मतलब कई बंडल थे, 2-3 बंडल थे। उनको हम लोगों ने डिटेन करके थाने पे लेके आए। ला के थाने पे चेक किया हमने तो उन जो बंडल थे उनको खोलने पर उसमें 95,89,000 रुपये 2000 के और 500 के नोटों की शक्ल में हम लोगों को मिले थे। तो इस बाबत चतुरलाल से पूछा कि भाई ये नोट किसके हैं, तो उसने बताया कि भाई उसका एक लड़का भुवनेश्वर में कार्यरत है और ये उसने दिए हैं और वो अपनी बेटी की शादी के लिए ये पैसे वहाँ से लेके आ रहा है। जो रुपए थे उनको 102 सीआरपीसी में जब्त किया है और दोनों शख्स को हम लोगों ने 151 में अरेस्ट किया। सर कहाँ पर पोस्टर बताया जा रहा है? लड़का जो है लड़का उड़ीसा में भुवनेश्वर है, उसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में किसी पोस्ट पे कार्यरत है जिसके लिए हम जांच कर रहे हैं। तो उनके लड़के की जो इसकी भी इन्वेस्टिगेशन रखेंगे। जो 102 सीआरपीसी की जांच चलेगी उसमें हम लोग ये सारा इन्वेस्टिगेट करेंगे कि ये कहां से पैसा आया था, क्या था, किसका हो सकता है, ये सारी जांच की जाएगी। कोटा की खबरों से अपडेट रहने के लिए YouTube पर सब्सक्राइब करें kotaKhabar.com पर और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।